वेस्ट शक्ति में 270 27 HP किसान भैया जी लेकर आए 4,38,000 4x4 ट्रेंच करने के लिए। पिछले टायर का साइज है इसमें 8/18। आगे वेट भी लगे हुए हैं। ये सलेंसर या स्प्रे मशीन ये कितने की लेगी? ये वो तो 20,000 तो पर पड़े, वो तो जाए 20 से क्यों पड़ जाएगी भाई। 16,000 का तो पंप है और 25,000 में है। अच्छा जी 25,000 में मैं 20 तक पर गाँव अंदाजा बता, यानी कि 40 के आसपास पड़ेगी टोटल 220 लीटर की। 220। बड़ा बंदा कहाँ पे बात करता है। तो ये है स्प्रे के, तो ये जो है 4,38 में पड़ा जी, 4,38,000। राहुल गांव सोनटा। चार सिलेंडर 27 HP। अच्छा है क्या है ना इंडियन ऑर्गेनिक। एक बार सेल्फ मार कर दिखा सको जी। हाँ है ठीक है किसान भाई नमस्कार। जय जवान जय किसान जय हिंद। नमस्कार।